Click on subscribe and like button for more videos. सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल अगेन। और ये है माइनक्राफ्ट की वीडियो, क्योंकि मेरी ब्रॉल स्टार्स की वीडियो बिल्कुल भी रिस्पॉन्स नहीं मिला कि यार मेरे को नहीं पता हम इस वीडियो में क्या करेंगे, बिकॉज आई डोंट हैव एनी प्लान। तो मेरे को समझ नहीं आ रहा है क्या करें, और अभी तक हमारे पास फुल आर्मर भी नहीं है। हमारे पास फुल आर्मर इतने वो है, लेकिन फुल आर्मर नहीं बना हमारा फुल आर्मर नहीं बना। तो अगली वीडियो में हम फुल आर्मर बनाएंगे। इस वीडियो में हम बनाएंगे अपना चिकन फार्म, चिकन के लिए फार्म है। तो हाँ, पहले मेरे को बनाना पड़ेगा शवल। तो हाँ, पहले मेरे को जाना पड़ेगा ट्रीज खोदने। नहीं, क्या होता है ट्रीज खोदने नहीं यार, उस साइड क्या होएगा, जाएंगे तो अब हम बनाएंगे अपने लिए एक शवल, और मैं क्या बोलते हैं फेंस ही बोलते हैं। जैसे फेंस तो मैं उधर से ही ले आऊँगा, विलेज वैसे। और गाइस मेरे को ये बताइएगा कि कल किसने ये स्मार्टी बाई की वीडियो देखी जिसमें उन्होंने बीकन बनाया था। और गाइस मेरे दोबारा 13 सब्सक्राइबर्स हुए। तो यार पता नहीं यार, या तो मेरे को लोग करते हैं भी सब्सक्राइब, उसके बाद अनसब्सक्राइब कर देते, पता नहीं क्यों मेरे साथ। रुक जाओ, पहले हम अपने नेदर पोर्टल को थोड़ा कर लेते हैं। वेट, ओए चल उस साइड भी लगाने दो यहाँ पे यार। साइड का लगाना। चलो हो गया रेडी, और अब हम चलते हैं उस साइड। छोड़ो यार, इससे चलेगा यार। मैं सोच रहा हूँ चेतक को लेके चले। नहीं, चेतक नहीं, साइक्लोन को साथ लेके चले। अब आई गया। ट्रीज ही काटना पड़ेंगे क्या? हाँ। ओ है 2-4 तो मेरे पास घर पे भी पड़ेंगे, और बाकी हम ट्रीज काट के बना लेंगे। थोड़ा एडजस्टमेंट करके हो जाएगा काम। थोड़े पंपकिन यार, अच्छा है मेरे पास मेलन सीड्स भी है। फिर जो जब मेरे पास अपना यूट्यूब चैनल नहीं था, तब मैं उस वर्ल्ड में खेलता था। मैंने बहुत ढूंढे मेलन सीड्स, पंपकिन सीड्स भी मेरे को बहुत मुश्किल से मिले थे। हेलो काउन गौ माता, नहीं काउनी गौ माता।
बस हो रही है मेरा। तो अब हम किधर बनाएंगे? इधर बनाते हैं ना, इधर बनाएंगे। हम छोटा ही बनाएंगे। हम बनाएंगे इधर से। कितना है मेरे पास? 15 है। 15 से तो नहीं बनेगा। ज्वाइन भी नहीं करना मेरे को, पर ज्वाइन करना पड़ेगा। तो इधर लगाते हैं। यार इतना बड़ा सही रहेगा। इधर से ऐसे यार छोड़ो, इतना ही बड़ा ऐसे ही कर दो। चलो मेरे पास ये आ गया। वो मैं खुद अंदर आ गया। तो अब हमें क्या काम है? बस उनको पकड़ के लाना है। सीड्स है मेरे पास। हमको ये भी चेंज करना है। मैं तो उसको भूल ही गया था। ठीक है, इसे बड़ा बनाऊंगा। यार मैंने उधर देखा था एक, तो उधर ही चल के देख लेते हैं। वैसे मैं चेतक को लेके जा सकता हूँ। हाँ, पैदल क्यों चलूं? चेतक को, रिसाइक्लोड को। यार है मेरे पास क्या? वैसे पहले मैं 2 शीप को पिक कर देता हूँ। ये डाए। अरे यार पिक नहीं हो रही, प्रॉपर पिक नहीं हो रही। ओ नो, चलो एक और है ब्लैक। चलता है साइक्लोन को लेके। चलो भाई चलो। यार पानी में भी तो नहीं चल सकता। इधर ही कहीं होनी चाहिए। आस पास तेरी कोई बहन है क्या? नहीं है। एक का करता हूँ।
दो आ गई। गुड, तू भी आ जा भाई। और दो। आ जाओ भाई यार, दो थी। दो ही है। आजा। आ रही है, अच्छी बात है। आ जाओ आ जाओ आ जाओ। अरे यार ये देख के लगाती है ये। तो अब इनकी थोड़ी सी ब्रीडिंग करवा के आ रहा, चिकन फार्म रेडी हो जाएगा। ये कम से कम फिर खाने की कमी तो नहीं होगी मेरे पास। आ जाओ, पहले मैं ना घर में लाऊंगा।
साइक्लोन अंदर नहीं आना है। एक मिनट, आ जो सीड्स भी है। अच्छा सीड्स है। अब तो यही है भाई, मैं तो जा रहा हूँ सोने। नहीं, भाग गई भाग गई भाग गई, अरे यार भाग गई। नहीं है, चलो है। आ जाओ, तू भी आ जा। तो दिस इज योर न्यू हाउस। आओ। एक तू ले ले, एक तू ले ले। आश, तो इसको ही खिला दिया मैंने। कोई बात नहीं, मेरी वीट उगी हुई है। शॉर्ट फाइनली। अब आ जाओ। जैसे स्पाइडर कुछ कहेगी तो है नहीं, तो रहने दो ना। अरे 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 तो क्या बाइक को ऐड क्या है? कहते हैं आराम से। ओ शिट, ज्यादा खतरनाक है, बहुत खतरनाक है। तो अब इधर सीड्स लगा देते हैं अपन। लग गई। अब हम चलते हैं उसके पास। क्यूट है। चलो थोड़ी देर में आएंगे। तो गाइस, अगले एपिसोड में हम करेंगे अपना फुल आर्मर हमारे पास होएगा यार। एंडिंग में फुल आर्मर हमारे पास होएगा अगले एपिसोड से। तो तब तक के लिए स्टे एट होम।